यह जो कंट्री ऑस्ट्रेलिया है, ये कंट्री मून से भी वाइडर है। ऑस्ट्रेलिया का डायमीटर है करीबन 4000 किलोमीटर, जहाँ पे मून के डायमीटर है 3400 किलोमीटर। तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया का डायमीटर करीबन 600 किलोमीटर मून से ज्यादा है। हम जो खाते हैं केचप, वही केचप 1830 में एक मेडिसिन के हिसाब से बेचा जाता था, और वही भी इंडाइजेशन प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए। जैसे कि हमारे अर्थ पे अर्थक्वेक्स आते हैं, ठीक उसी तरह से मून पे मूनक्वेक्स आते हैं, और इसको पता लगाए हैं अपोलो एस्ट्रोनॉट्स ने।